रॉयल इनफील्ड हिमालयन 450 सीसी। आपने इससे पहले रॉयल इनफील्ड हिमालयन में 400 सीसी वाला वेरिएंट देखा होगा, आपने अभी तक इसका 450 वेरिएंट नहीं देखा है। तो रॉयल इनफील्ड ने बहुत लंबे इंतजार के बाद रॉयल इनफील्ड को हिमालयन 450 में लॉन्च कर दिया है। और यहाँ पर मैं पहले दिखाता हूँ इसका, इस वीडियो में हम सुनाने वाले हैं साउंड सुनाने के लिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ ये रही इसकी की, हम इसको ऑन कर देते हैं, ऑन हो गई। बाकी इससे पहले हम एग्जॉस्ट दिखाते हैं। इसका एग्जॉस्ट जो है वो मुझे काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का लगा, इससे बढ़िया एग्जॉस्ट मैंने अभी तक पर्सनली रॉयल इनफील्ड की किसी भी बाइक में नहीं देखा। इसको स्टार्ट करते हैं, नॉर्मल स्टार्ट हो जाती है। साउंड जो है वो लिटिल बिट काफ़ी कॉम्पैक्ट है, काफ़ी अच्छा साउंड है, थम्पी है और पुरानी वाली से तो काफ़ी ज़्यादा बेटर है, पुरानी से काफ़ी अच्छा साउंड है। बाकी आपको कैसा लगा ये साउंड हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब